एक मुनक्का लेंगे, उसको बीच में से तोड़ेंगे, उसका बीज निकाल लेंगे और बीज वाली जगह पर एक काली मिर्च रख लेंगे। इसी तरह हम 3 मुनक्के लेंगे और तीनों के साथ यही करेंगे कि उनके बीज निकाल के बीज की जगह पे काली मिर्च रख देंगे और इसको चबाकर सुबह नाश्ते के बाद खा लेंगे और रात को सोने से पहले भी खा लेंगे अच्छी तरीके से चबा के। तो ना सिर्फ ये कि ये आपकी इम्यूनिटी को बेहतर करेगा, बल्कि किसी भी किस्म की खांसी हो रही हो, ड्राई कफ हो या बलगमी तबीयत हो रही हो, इसके साथ साथ कुछ लोगों को बार्किंग कफ हो रही होती है जो कि बहुत ज़्यादा तंग कर रही होती है सीने में, जिससे हम बहुत ज़्यादा परेशान भी हो रहे होते हैं। तो ये कफ सिर्फ 3 दिन में, अगर 3 सुबह और 3 रात को मुनक्का इस तरह ले लिया जाए 3 दिन तक, तो इंशाल्लाह इस खांसी में छुटकारा पाया जा सकता है।